Hello everyone, welcome to Free Study. So this is the next part of Insights January 2020 Current Affairs Compilation, and this is second last part. One more video will also come for the January 2020 Current Affairs. After this, we will move to the October Current Affairs Compilation. So stay tuned, subscribe the channel and also share it. Press the bell icon so that you can get the notification at a time. So let's start with the accretion burst event. In this video, I'm going to do from page number 110 to 100, sorry, not 120 to 135. And in the next video, we will be doing the page number 136 to 156. Okay, so let us start. Now, accretion burst event. So astronomers ne recently paya hai ki jo matter hai, that is funneling into a forming star, and ye alag alag rates par ho raha hai, alag alag time par ho raha hai, jaise ki rotating disk jo hoti hai gas and dust theory ki. To kabhi kabhi jo forming star hote hain wo apne aas paas ka jo matter hota hai use swallow kar lete hain, jiski wajah se burst of activities hoti hain in the massive star. Ise hi accretion burst event kehte hain. Now it is incredibly rare, मतलब बहुत कम देखने को मिलता है. सिर्फ 3 ऐसे events हैं जब ये observe किया गया. तो इसको पढ़ने की ज़रूरत क्यों है? Astronomers अभी तक fully ये समझ नहीं पाए हैं कि जो stars हैं हमारी galaxy के अंदर वो कैसे form हुए. Observations ने बल्कि कुछ puzzles ही हमारे लिए छोड़ दिए हैं. इसीलिए जितने भी known massive stars हैं हमारी galaxy के अंदर, we all know that they are very far from our solar system and they also form in close proximity to other massive stars, जिसकी वजह से और difficulty हो जाती है environment को समझने के लिए. तो rotating disk की जो theory है वो हमें इन events को समझने में थोड़ी बहुत मदद कर सकती है. इसके साथ जो astronomers होंगे वो कुछ theories को develop करेंगे, test करेंगे, ताकि explain कर पाएं कि किस तरीके से high mass stars अपना mass gain करते हैं. तो एक है आपकी Messier Monitoring Organization. जब accretion burst 2016 में first time detect किया गया था, तो astronomers from around the world वो 2017 में agree हुए कि वो efforts को coordinate करेंगे and और observe करेंगे, जिससे एक Messier Monitoring Organization की formation हुई. इसका main goal यही था कि astronomy को community aware बनाया जाए and कि increase किए जाए number of sources to be monitored, number of transitions to be monitored and increase किया जाए cadence of observation. तो Messier क्या है? ये एक microwave radio frequency है जो कि laser के ही बराबर होती है and इसका full form है Messier Amplification. ठीक है, तो मेसर्स को ऑब्जर्व आप कैसे कर सकते हैं? रेडियो टेलीस्कोप से मेजर कर सकते हैं एंड इनमें से ज़्यादा जो हैं वो ऑब्जर्व किए जाते हैं सेंटीमीटर वेवलेंथ पर. जो मेजर फ्लेयर है वो साइन है एक्स्ट्राऑर्डिनरी इवेंट का, जैसे कि फॉर्मेशन ऑफ स्टार. नाउ वी विल रीड अबाउट स्पिट्जर टेलीस्कोप. तो स्पिट्जर स्पेस टेलीस्कोप नासा का रिटायर होने जा रहा है 30 जनवरी 2020 को, and Spitzer is going to shut down permanently. After 16 years of exploring the cosmos in infrared light, ये completely shut down होने के लिए जा रहा है. Solar orbit में ये launch हुआ था 25 अगस्त 2003 को. Initially इसको schedule किया गया था for a minimum की 2.5 year का primary mission रहेगा, but जो space telescope है वो इस लाइफटाइम से भी ज़्यादा एग्जिस्ट कर पाया. नाउ क्या होगा स्पिट्जर स्पेस टेलीस्कोप को जब वो रिटायर हो जाएगा? तो ये टेलीस्कोप का एक पर्टिकुलर ऑर्बिट है, दैट इज़ 158 मिलियन माइल्स बिहाइंड द अर्थ, ताकि हीट ना आ पाए, इंटरफेयरिंग हीट अवे रह सके. नाउ 53 ईयर्स के अंदर जो स्पिट्जर का ऑर्बिट है विल टेक इट पास्ट अवर प्लैनेट, बट जैसे ही एक टेलीस्कोप जो फ्लाइज हुआ बाय स्पेसशिप अर्थ, तो स्पिट्जर जो होगा वो अपोजिट डायरेक्शन में चला जाएगा एंड स्पेस में कहीं जाके गायब हो जाएगा. आई नो ये थोड़ी साइंटिफिक टर्म्स होती हैं, ये मुझे भी थोड़ी कम समझ में आती है एंड मुझे इसको बताने में कोई हिचकिचाहट नहीं है कि साइंस मेरे सर के ऊपर से भी कभी कभी निकल जाती है. तो अगर आप साइंस बैकग्राउंड के हैं तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रही होगी. अगर आपको कुछ पता हो तो ज़रूर कमेंट सेक्शन के अंदर लिखें. ठीक है,
की अचीवमेंट्स क्या हैं, स्पिट्जर्स किसको डिस्कवरीज हैं, दे एक्सटेंड फ्रॉम आवर ओन प्लानिटरी बैकयार्ड टू प्लैनेट्स अराउंड द अदर स्टार्स टू द फार रीचेज ऑफ द यूनिवर्स. नाउ स्पिट्जर ने लॉग्ड किया है 1,06,000 आवर्स ऑब्जर्वेशन टाइम का पिछले 15 सालों में, इल्यूमिनेट की हैं कुछ पुरानी गैलेक्सीज यूनिवर्स की, एक नई रिंग रिवील की है सैटर्न के पास, एंड पीयर थ्रू श्राउड्स ऑफ डस्ट टू स्टडी न्यू बोर्न स्टार्स एंड ब्लैक होल्स. तो न्यू बोर्न स्टार्स को पढ़ने के लिए, ब्लैक होल्स के बारे में जानने के लिए, इनके लिए ये सब काम हो रहे हैं. जो टेलीस्कोप है वो इस चीज़ में भी हेल्प करता है कि प्लैनेट्स को डिस्कवर किए जाए बियॉन्ड अवर प्लैनेट सिस्टम, डिटेक्शन किया जाए 7 अर्थ साइज प्लैनेट्स का जो कि ऑर्बिट करते हैं अर्थ को भी, ट्रैपिस्ट 1. एंड स्पिट्जर है क्या, तो ये जो नासा का स्पिट्जर स्पेस टेलीस्कोप है ये 2003 में लॉन्च किया गया था, एंड अभी हम देख ही रहे हैं कि यूनिवर्स को देख रहे हैं. तो जो लास्ट मिशन था नासा ग्रेट ऑब्जर्वेटरीज प्रोग्राम का, जिन्होंने 4 स्पेशलाइज्ड टेलीस्कोप्स लॉन्च किए बिटवीन 1990 एंड 2003. ग्रेट ऑब्जर्वेटरीज का गोल यही है कि यूनिवर्स को ऑब्जर्व किया जाए इन डिस्टिंक्ट वेवलेंथ्स ऑफ टाइम. एंड जो दूसरी ऑब्जर्वेटरीज हैं वो हैं ग्रेटा ऑब्जर्वेटरीज प्रोग्राम, जो कि विजिबल लाइट जैसे कि हब्बल, स्टिल ऑपरेशनल, गामा रेज, एक्स रेज, इनसे देखी जा सके. कैसे काम करती हैं, स्पिट्जर फोकस करता है इंफ्रारेड बैंड पर, जो कि नॉर्मली रिप्रेजेंट करता है हीट रेडिएशन फ्रॉम ऑब्जेक्ट्स. जो स्पिट्जर के हाईली सेंसिटिव इंस्ट्रूमेंट्स हैं वो साइंटिस्ट को हेल्प करते हैं कि वो कॉस्मिक रीजंस में पियर कर सकें, उसको समझ सकें, जो कि ऑप्टिकल टेलीस्कोप्स नहीं देख पाते. जो स्पिट्जर्स की इंफ्रारेड रेज हैं वो एस्ट्रोनॉमर्स को अलाउ करते हैं कि वो स्पेस में कूलर ऑब्जेक्ट्स को भी देख सकते हैं, फेल्ड स्टार्स को भी देख सकते हैं, एक्स्ट्रा सोलर प्लैनेट्स को भी देख सकते हैं, जियांट मॉलिक्यूलर क्लाउड्स को भी देख सकते हैं, एंड ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स को भी देख सकते हैं. नाउ वी विल रीड अबाउट ब्लैक बॉक्स इन एन एयरप्लेन. तो ये थोड़ा इंटरेस्टिंग है. 8 जनवरी को अ पैसेंजर प्लेन बाउंड फॉर यूक्रेन एक्सप्लोडेड एज इट स्लैम्ड इनटू अ फील्ड इन ईरान जस्ट मिनट्स. सो इन ईरान जस्ट मिनट्स आफ्टर टेक ऑफ, किलिंग एटलीस्ट 176 पीपल ऑन बोर्ड. नाउ क्वेश्चंस अभी भी यही हैं कि क्या कारण था, एंड क्या कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट्स भी आई हैं ऑफिशियल से ईरान में भी एंड यूक्रेन में भी. तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा. ब्लैक बॉक्स इसको क्यों कहा गया है, जो प्लेन है इनको ब्लैक बॉक्स इसीलिए कहा गया क्योंकि could help answer some of those questions, but जो Iranian officials थे उन्होंने अभी तक भी they do not turn the devices over to Boeing, जो typically involved है in an investigation into what went wrong. Now black box होता क्या है, कोई भी commercial aeroplane या corporate jet को equipped करना होता है एक cockpit voice recorder के साथ और एक flight data recorder के साथ. तो ये 2 आइटम्स होते हैं सेपरेट इक्विपमेंट के, जिन्हें हम ब्लैक बॉक्स कहते हैं. इनका प्लेन से कोई लेना देना नहीं है जब एयर में होता है, लेकिन ये दोनों पीसेज हैं इक्विपमेंट के, ये बहुत इम्पॉर्टेंट हैं. शुड द प्लेन क्रैश, ये हेल्प करते हैं क्रैश इन्वेस्टिगेटर्स को कि क्या हुआ था जस्ट क्रैश होने से पहले. तो टू हेल्प लोकेट द कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डर, या जो फ्लाइट डाटा रिकॉर्डर है, मीन्स जब प्लेन क्रैश हो जाता है दैट अकर्स एट सी, तो ईच रिकॉर्डर जो होता है उसके अंदर एक डिवाइस फिटेड होती है जिसे कहते हैं अंडर वाटर लोकेटर बेकॉन. ये जो डिवाइस है ये एक्टिवेट हो जाती है जैसे ही रिकॉर्डर जो होता है वो कॉन्टैक्ट में आ जाता है वाटर के, और फिर डेप्थ से मीन्स ट्रांसमिट होती हैं. इट कैन ट्रांसमिट फ्रॉम अ डेप्थ एज डीप एज 14,000 feet, एंड इन्वेस्टिगेटर्स को हेल्प करते हैं खुद को ढूंढने में. तो ब्लैक बॉक्स एक्चुअली में ब्लैक नहीं है बल्कि एक ब्राइट ऑरेंज है. ठीक है, तो ये था थोड़ा सा न्यूज़ बेस्ड, सबसे सैड है बट ये क्वेश्चन इम्पॉर्टेंट है. वर्चुअल ह्यूमन नियोन्स, जो फर्स्ट प्रोजेक्ट है सैमसंग्स स्टार लैब्स का नियोन्स, उसे कहा गया है वर्ल्ड्स फर्स्ट आर्टिफिशियल ह्यूमंस. नियोन्स को कंप्यूटेशनली क्रिएटेड वर्चुअल ह्यूमंस है. ये जो वर्ड है नियो, न्यू प्लस ह्यूमन को ऐड करके बनाया गया है. अभी तक जो वर्चुअल इमोशंस हैं वो इमोशंस भी शो करेंगे ह्यूमंस.
जब वो मैनुअली कंट्रोल्ड होंगे उनके क्रिएटर से। लेकिन ये जो आइडिया है नियोन का, ये इंटेलिजेंट नहीं नज़र आ रहा, क्योंकि शोइंग इमोशंस, लर्निंग स्किल्स, क्रिएटिंग मेमोरीज, तो ये इनफ नहीं है। कैसे काम करते हैं? एक इसमें होती है कोर R3 टेक्नोलॉजी, दैट इज़ रियलिटी, रियल टाइम एंड रिस्पॉन्सिवनेस। नेक्स्ट स्टेज होती है स्पेक्ट्रा, जो कि कॉम्प्लीमेंट करती है कोर R3 को, दैट इज़ स्पेक्ट्रम ऑफ इंटेलिजेंस, लर्निंग, इमोशंस एंड मेमोरी। नियोन कैसे यूज़ होते हैं? नियोन जो होते हैं वो इंटरफेस की तरह काम करते हैं टेक्नोलॉजीज एंड सर्विसेज के लिए। क्वेरीज का आंसर करते हैं, चाहे आप बैंक में हो, रेस्टोरेंट में हो, कोई ब्रेकिंग न्यूज़ पढ़ रहे हों। तो ये जो फॉर्म है वर्चुअल असिस्टेंस का, ये ज़्यादा इफ़ेक्टिव होगा जब लैंग्वेजेस पढ़ाई जाती हैं। नियोन विल बी कैपेबल ऑफ अंडरस्टैंडिंग एंड सिंपेथाइजिंग। नियोन्स जो हैं वो वर्चुअल असिस्टेंट से डिफरेंट क्यों हैं? वर्चुअल असिस्टेंट्स नाउ लर्न फ्रॉम ऑल द डाटा दे आर प्लग्ड इनटू। नियोन्स विल बी लिमिटेड टू व्हाट दे नो एंड लर्न। तो उनकी जो लर्निंग है वो पोटेंशियली लिमिटेड रहती है उन पर्सन के साथ या जिनसे वो फ्रेंडली हूँ, मतलब एंटायर इंटरनेट के लिए काम नहीं आते। मींस जब आप सॉन्ग उनसे रिक्वेस्ट करते हो तो कोई इंटरफेस नहीं होता, बल्कि वो अपने फ्रेंड से बात करना पसंद करते हैं, एक्सपीरियंस उन्हीं के साथ शेयर करना पसंद करते हैं, जिन्हें हम स्टार लैब्स कहते हैं। तो यही आपका डिफरेंस है वर्चुअल असिस्टेंट्स का, ठीक है, और नियोन्स का। तो इसको आप एक बार और देखें। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी क्या है, कैसे ऑपरेट होती है, कंसर्न्स एंड पोटेंशियल क्या है? तो नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर ने एक सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बनाया है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी में बेंगलुरु के अंदर, जो कि एक ब्लॉकचेन मींस एज अ सर्विस प्रोवाइड करेगा एंड स्टेक होल्डर्स को अलाउ करेगा कि वो लर्निंग को शेयर कर सकते हैं, एक्सपीरियंसेस एंड रिसोर्सेज को भी शेयर कर सकते हैं। अलग अलग गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स को मदद करेगा कॉन्सेप्ट्स को समझने में। एंड नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर्स के साथ जो COE है वो एक ब्लॉकचेन भी प्रोवाइड करेगा एज अ सर्विस फॉर एफिशिएंट होस्टिंग ऑफ ब्लॉकचेन नेटवर्क, जो कि कहा है एक ऑफिशियल रिलीज ने। ब्लॉकचेन्स क्या होती हैं? ब्लॉकचेन्स एक न्यू डाटा स्ट्रक्चर है जो कि सिक्योर है, क्रिप्टोग्राफी बेस्ड है एंड डिस्ट्रीब्यूटेड अक्रॉस अ नेटवर्क। जो टेक्नोलॉजी है वो सपोर्ट करती है क्रिप्टो करेंसीज़ को, जैसे कि बिटकॉइन हो गए, या कोई भी डाटा ट्रांसफ़र करना, या फिर डिजिटल एसेट्स। एंड इट इज़ सुपर हेडेड बाय बिटकॉइन। जो ब्लॉक चेन्स हैं उनका कंसेंसस रहता है डिस्ट्रीब्यूटेड नोड्स के लिए, एंड ये डिजिटल गुड्स को भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं बिना सेंट्रलाइज्ड अथोराइजेशन के, बिना भी, ठीक है। कैसे ऑपरेट करते हैं? ये जो टेक्नोलॉजी है ये अलाउ करेगी कि ट्रांजैक्शंस हो सकती हैं सिक्योर, पीयर टू पीयर, इंस्टेंट एंड फ्रिक्शनलेस। ये कैसे करते हैं? ट्रस्ट डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं पावरफुल इंटरमीडियरीज के बीच में एक लार्ज ग्लोबल नेटवर्क में, जिससे एक मास कोलैबोरेशन हो जाता है एंड फिर ये उसके बाद काम करना शुरू करते हैं। जो ब्लॉक है वो करंट पार्ट है ब्लॉकचेन का, जो कि रिकॉर्ड करेगा कुछ या फिर सभी रिसेंट ट्रांजैक्शंस, और जैसे ही वो कंप्लीट हो जाएंगी तो वो ब्लॉकचेन में चली जाएंगी एज अ परमानेंट डाटाबेस। हर टाइम जैसे ही ब्लॉक कंप्लीट होगा एक नया ब्लॉक जनरेट होगा, ब्लॉक्स को एक दूसरे से लिंक किया जाएगा एक प्रॉपर लीनियर क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में हर ब्लॉक के साथ, ओके। तो बेनिफिट्स क्या होंगे? इट विल रिकॉर्ड एंड वैलिडेट ईच एंड एवरी ट्रांजैक्शन, जिसकी वजह से सिक्योरिटी एंड रिलायबिलिटी बढ़ेगी। जो ट्रांजैक्शंस होंगी वो अथोराइज्ड होंगी माइनर से, जिसकी वजह से ट्रांजैक्शंस इम्यूटेबल एंड प्रिवेंट हो पाएंगी फ्रॉम द थ्रेट ऑफ हैकिंग। जो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी है वो डिस्कार्ड करती है किसी भी थर्ड पार्टी का होना या सेंट्रल अथॉरिटी का होना फॉर पीयर टू पीयर ट्रांजैक्शंस। ये अलाउ करती है डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ टेक्नोलॉजी। नाउ वी विल रीड अबाउट पेरिस कन्वेंशन फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी। तो खादी विलेज इंडस्ट्री कॉरपोरेशंस ने एक इंटरनेशनल ट्रेडमार्क खादी अंडर द पेरिस कन्वेंशन फॉर प्रोटेक्शन ऑफ इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी के सामने रखा है। नाउ टू प्रिवेंट एनी प्रोडक्ट, क्यों? या ताकि कोई भी मींस इस गलतफहमी में ना आए कि खादी है क्या। तो इसको कैसे प्रोटेक्ट करने की बात कही गई है एंड ये कैसे प्रेजेंट किया गया है? तो जो रेगुलेशंस इशू हुए थे 2013 में बाय द मिनिस्ट्री ऑफ माइक्रो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेज, उन्होंने एम्पावर किया था KVIC को, दैट इज़ खादी विलेज इंडस्ट्रीज कॉरपोरेशन को, कि इन्हें खादी मार्क रजिस्ट्रेशन मिलेगा
एंड ये रॉयल्टीज ले सकते हैं उन प्रोड्यूसर से जो खादी मार्क को यूज़ करेंगे। तो पेरिस कन्वेंशन कैसे प्रोटेक्ट करता है इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी को, तो एक ये मल्टीलेटरल ट्रीटी होती है जो कि प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी को। ये एडमिनिस्टर्ड है बाय द वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन। जो पेरिस कन्वेंशन 1883 है उसका आर्टिकल 6 जो है वो प्रोटेक्ट करता है आर्मोरियल बियरिंग्स को, फ्लैग्स को, दूसरे स्टेट सिंबल्स को। एंड जनवरी 2019 में ये जो कन्वेंशन है इसके 177 कॉन्ट्रैक्टिंग मेंबर कंट्रीज भी हैं। नाउ सुप्रीम कोर्ट बैट्स अगेंस्ट द ट्रांसफ़र ऑफ कम्युनिटी रिसोर्सेज। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि गवर्नमेंट के पास कोई हक नहीं है कि वो इनवैल्यूएबल कम्युनिटी रिसोर्सेज जैसे कि विलेज वाटर पोन्ड्स हो गए उन्हें दे दे पावरफुल पीपल को या इंडस्ट्रियलिस्ट को कि वो उस प्रॉपर्टी का कॉमर्शलाइजेशन कर सकें। इशू क्या है, एक प्ले हुई थी मीन्स कि जो विलेज के पॉन्ड्स हैं सैनी विलेज के इन द नेशनल कैपिटल रीजन उसे ट्रांसफ़र किया गया है कुछ प्राइवेट इंडस्ट्रियलिस्ट को बाय द ग्रेटर नोएडा इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट अथॉरिटी। तो कोर्ट ने क्या कहा कि आर्टिकल 21 के अकॉर्डिंग प्रोटेक्शन करना, क्योंकि आर्टिकल 21 हमारा किससे रिलेटेड है, हमारा जो 2019, 20, 21 एंड 22 हैं दैट दीज आर द राइट्स ऑफ फ्रीडम, एंड 21 हमारा राइट टू लिव, राइट टू लाइफ एंड पर्सनल लिबर्टी से रिलेटेड है। तो यही प्रोटेक्शन प्रोवाइड की गई थी कि भाई सभी विलेज जो हैं वो प्रोटेक्टेड हैं, फंडामेंटल राइट है ये, एंड जो एरियाज लाइफ लाइन है विलेज कम्युनिटीज़ के, जो रिसोर्सेज प्रोवाइड करते हैं नेसेसरी हैं लाइफ के लिए, स्टेट उनको विलेजर्स को उनके सोर्स ऑफ वाटर से दूर नहीं कर सकती है। ठीक है, चाहे अल्टरनेटिव साइट भी मतलब प्रोवाइड जब तक नहीं होगी, तो मीन्स एक मैकेनिकल एप्लीकेशन है ये एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन की, एंड कोई गारंटी नहीं है कि जो आप एग्जिस्टिंग वाटर बॉडी को डिस्ट्रॉय कर रहे हो इसका जो एडवर्स इफेक्ट है वो ऑफसेट हो भी जाए, हो सकता है काफ़ी समय लग जाए ऑफसेट होने में। तो ये एक इमेमोरियल एंड सर्टेन कॉमन लैंड्स जो कि विलेज कम्युनिटीज़ के होते हैं वो उनके कलेक्टिव बेनिफिट के लिए होते हैं, सो यू कैन नॉट डू दिस। नाउ केरला टू टर्न टू मियावाकी मेथड। तो ये मियावाकी मेथड जो है ये एफोरेस्टेशन का है जो कि गवर्नमेंट ऑफिस प्रेमिसेस ने उठाया है, रेजिडेंशियल कॉम्प्लेक्सेस ने, स्कूल प्रोमिसेस ने एंड पुरमबोक लैंड ने केरला के अंदर। मियावाकी मेथड है क्या? मियावाकी मेथड एक जापानीज बोटानिस्ट ने डेवलप किया एंड उसके बाद उसका नाम रख दिया, जैसे कि कुछ प्लांटिंग सैपलिंग्स आपको दिखाई दे रही होंगी छोटे से एरिया में, कॉजिंग देम टू फाइट फॉर रिसोर्सेज एंड ग्रो नियरली 10 टाइम्स क्विकर। ये जापान में ओरिजिनेट है एंड अब बाकी वर्ल्ड में चेन्नई में भी इसको अडॉप्ट करने की बात की जा रही है, एंड ये मीन्स कॉन्सेप्ट लेके आ रहा है अर्बन एफोरेस्टेशन का कि आप जो बैकयार्ड्स होते हैं हमारे घरों में भी होते हैं उनको आप मिनी फॉरेस्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब पिट हैज़ टू बी डग एंड उसके जो डायमेंशंस होंगे वो उसी पर डिपेंड करेगा कि कितना स्पेस है। पिट डिक करने से पहले जो ट्री स्पीशीज़ हैं उनको आप अच्छे से चूज़ कीजिए, क्योंकि लिटिल स्पेस होता है एंड जो ट्रीज़ हैं वो अलग अलग हाइट्स के भी आप चूज़ कर सकते हैं। देन आप एक लेयर ऑफ कंपोस्ट वहाँ पे लगाइए, देन नेचुरल वेस्ट सच एज बैगीज एंड कोकोनट शेल्स, एंड देन टॉप इट विद द लेयर ऑफ रेड सॉइल। फिर आप प्लांट करेंगे सैपलिंग्स को इंटरवल एंड ट्रीज हाइट स्पेसिफिकेशंस देखकर। जो पूरी प्रोसेस है उसको 2 या 3 हफ्ते लगेंगे एंड सैपलिंग्स जो हैं वो ईयर ईयर आपको मेंटेन करनी होंगी। इसमें अराउंड 20,000 रुपये लग जाते हैं फॉर अ 600 स्क्वायर फीट मिनी फॉरेस्ट। नाउ ग्रीन क्रेडिट स्कीम, तो फॉरेस्ट एडवाइजरी कमेटी ने ग्रीन क्रेडिट स्कीम को अप्रूव कर दिया है। तो ग्रीन फॉरेस्ट आप ऐसे ध्यान रख सकते हैं, फॉरेस्ट जो हैं वो कॉमोडिटी की तरह ट्रेड किए जा रहे हैं, एंड फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को अलाउ किया गया है कि वो अपनी कोई भी रिस्पॉन्सिबिलिटी को आउटसोर्स कर सकते हैं ऑफ रीफॉरेस्टिंग टू नॉन गवर्नमेंट एजेंसीज़। नाउ ये प्राइवेट कंपनीज हो सकती हैं, विलेज फॉरेस्ट कम्युनिटीज़ हो सकती हैं। 3 साल के बाद वो एलिजिबल होंगी एक कॉम्पनसेटरी फॉरेस्ट लैंड के लिए अगर वो फॉरेस्ट डेवलपमेंट क्राइटेरिया को फुलफ़िल करती हैं। एक इंडस्ट्री जिसे फॉरेस्ट लैंड चाहिए दे कुड देन अप्रोच द एजेंसी एंड पे इट फॉर पार्सल्स ऑफ सच फॉरेस्टेड लैंड एंड देन इट वुड बी ट्रांसफर्ड टू द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट। जो प्रोटेक्ट पार्टिसिपेटिंग एजेंसी होगी वो फ्री होगी अपने एसेट्स को ट्रेड करने के लिए, दैट इज़ प्लांटेशन इन पार्सल्स विद प्रोजेक्ट प्रोपोनेंट्स हु नीड फॉरेस्ट लैंड।
प्रेजेंट सिनारियो क्या है करंट सिस्टम में इंडस्ट्री को, दे नीड टू मेक गुड द लॉस ऑफ फॉरेस्ट, क्योंकि हमारे जो एरियाज़ हैं वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा डिफॉरेस्टेशन है, एंड स्टेट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को करंट इकोनॉमिक इक्विवेलेंट लेकर आना पड़ेगा, नेट प्रेजेंट वैल्यू लेकर आनी पड़ेगी, मीन्स जितना घाटा हुआ है उसको थोड़ा भुगतना तो पड़ेगा ही, मीन्स ग्रो करनी होगी अप्रोप्रिएट वेजिटेशन जो कुछ टाइम बाद फॉरेस्ट में कन्वर्ट हो सकती है। इंडस्ट्री जो है वो कंप्लेन करती हैं कि उनको नॉन फॉरेस्ट लैंड नहीं मिलता है, नियरली 50,000 करोड़ रुपए जो है वो सेंटर ने कलेक्ट किए हैं लेकिन ये जो फंड्स हैं ये खर्च नहीं किए गए। सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ दोबारा इंटरवीन किया एंड कुछ रूल्स लेकर आए दोबारा से, 47,000 करोड़ रुपये स्टेट्स को दिए भी अगस्त तक, लेकिन रेजुविनेशन ऑफ फॉरेस्ट अभी तक नहीं हुई है। ये कोई पहला टाइम नहीं है जब कोई स्कीम के साथ ऐसे हुआ। 2015 में जो ग्रीन क्रेडिट स्कीम थी डिग्रेडेड फॉरेस्ट लैंड के लिए वो रिकमेंड की गई थी, लेकिन यूनियन एनवायरनमेंट मिनिस्टर जो फाइनल अथॉरिटी थे उन्होंने इसे अप्रूव नहीं किया था। तो जो इस तरीके की स्कीम होती हैं वो प्लांटेशन में हेल्प करती हैं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को अचीव करने में हेल्प करेंगी। नाउ वी विल रीड अबाउट ओपन लूप स्क्रबर यूसेज इन शिप्स। तो ग्लोबल डाटा के अकॉर्डिंग, ग्लोबल डाटा एक डाटा एंड एनालिटिक्स कंपनी है, बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हुआ है ओपन लूप स्क्रबर्स का शिप्स में पिछले एक साल में, एंड इवन एज अ डिबेट अबाउट देयर वायबिलिटी इन मिटिगेटिंग सल्फर एमिशंस। सल्फर एमिशंस को तो नहीं रोक पाए। करंटली 3756 वेसल्स हैं जिनमें स्क्रबर्स इंस्टॉल्ड हैं, जबकि 2018 में 767 ही थे। 65 जो हैं इनमें से वो क्लोज लूप हैं, बाकी सभी ओपन लूप हैं। सल्फर एमिशंस को कैसे रेगुलेट किया जाए? इंटरनेशनल मैरिटाइम ऑर्गेनाइजेशन ने अडॉप्ट किया इंटरनेशनल कन्वेंशन फॉर द प्रिवेंशन ऑफ पॉल्यूशन फ्रॉम शिप्स NX6 इन 2008, ताकि एयर पॉल्यूशन प्रिवेंट की जा सके शिप से एंड देखा जा सके कि किस तरीके से ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंसेस जैसे कि सल्फर ऑक्साइड एंड नाइट्रस ऑक्साइड एमिट होते हैं। इशू अब क्या है, इस अडॉप्शन को फॉलो करते हुए जो एग्जॉस्ट स्क्रबर्स हैं वो वन ऑफ द मोस्ट प्रिफर्ड वेज बन गए हैं सल्फर एग्जॉस्ट को रिड्यूस करने के लिए। टू टाइप के एग्जॉस्ट स्क्रबर्स होते हैं, ओपन एंड क्लोज्ड। जो क्लोज होते हैं वो सल्फर एमिशंस को अपने पास ही रखते हैं फॉर सेफर डिस्पोजल्स, जबकि जो ओपन लूप स्क्रबर्स होते हैं वो वापस सी में चले जाते हैं सल्फर डाइऑक्साइड को सल्फ्रिक एसिड में कन्वर्ट करने के बाद। तो इंटरनेशनल कन्वेंशन फॉर द प्रिवेंशन ऑफ पॉल्यूशन फ्रॉम शिप्स, दैट इज MARPOL, ये कन्वेंशन अडॉप्ट हुई थी 2 नवंबर 1973 को IMO में। इसके अंदर वो रेगुलेशंस इंक्लूड हैं जो प्रिवेंट करती हैं, मिनिमाइज करती हैं पॉल्यूशन को शिप से, एंड जितनी भी शिप्स इस कंट्री के अंदर फ्लैग्ड होंगी जो सैनिटरीज होंगी MARPOL की, उन्हें ये सब मीन्स काम करने होंगे एंड रजिस्टर कराना होगा टू देयर नेशनल शिप रजिस्ट्री। नाउ व्हाट आर CRZ रूल्स? तो सुप्रीम कोर्ट ने अपना जो ऑर्डर है वो बैक कर दिया है एंड दे आर गोइंग टू डेमोलिश 59 विलाज ऑन केरला आइलैंड। किस लिए? क्योंकि उन्होंने CRZ नॉर्म्स को वॉयलेट किया है। ये जो विलेजेस हैं ये वेम्बानेंड बैकवाटर्स पर कंस्ट्रक्टेड हैं एंड वेम्बानेंड जो बैकवाटर्स हैं वो रामसर साइट हैं। ये जो वेटलैंड है ये इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस के हैं एंड इन्हें रामसर कन्वेंशन प्रोटेक्ट भी करती है। CRZ नॉर्म्स कोस्टल रेगुलेशन जोन रूल्स ह्यूमन एंड इंडस्ट्रियल एक्टिवेट को गवर्न करता है जो कि कोस्ट लाइन के पास हो, ताकि वहाँ का जो सी के पास जो फ्रेजाइल इकोसिस्टम है उसको प्रोटेक्ट किया जाए। ये कुछ काइंड की एक्टिविटीज़ हैं जिन्हें रेस्ट्रिक्ट करते हैं, जैसे बड़ी बड़ी कंस्ट्रक्शंस कर देना, नई इंडस्ट्रीज़ खोल देना, हैज़ार्डियस मटेरियल वहाँ स्टोर करना, डिस्पोज करना, माइनिंग करना, रिक्लेमेशन एंड बंडिंग। बैकग्राउंड क्या है? एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 में पास हुआ था, तो जो CRZ रूल्स हैं वो 1991 में बने थे एंड जब इन्हें रेस्ट्रिक्टिव पाया गया तो सेंटर ने नोटिफाई किए नए रूल्स 2011 में, विच ऑल्सो इंक्लूडेड एग्जम्पशन फॉर द कंस्ट्रक्शन ऑफ नवी मुंबई एयरपोर्ट एंड फॉर प्रोटेक्शन फॉर प्रोजेक्ट्स ऑफ द डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी। 2018 में दोबारा से फ्रेश रूल्स इशू किए गए जिनका एम यही था कि जो रेस्ट्रिक्शंस लगाई गई हैं उन्हें रिमूव किया जाए एंड टूरिज्म को इनकरेज किया जाए कोस्टल एरिया में। रेगुलेशन जोन होता क्या है?
वो एरिया जो हाई टाइड लाइन के 500 मीटर तक हो। रेस्ट्रिक्शंस क्या है? रेस्ट्रिक्शंस देखिए यही हैं कि वहाँ की जो पॉपुलेशन है, इकोलॉजिकल सेंसिटिविटी है, डिस्टेंस है, उसको वो मतलब जो एरिया है इट हैज़ बीन डेजिग्नेटेड, मतलब चाहे वो नेचुरल पार्क या वाइल्ड लाइफ जोन हो या ना हो, बट उसको प्रोटेक्ट करना है। जो लेटेस्ट रूल्स हैं वो ये कहते हैं कि नो डेवलपमेंट जोन होना चाहिए 20 मीटर तक सभी आइलैंड्स के लिए एंड बैक वाटर आइलैंड्स के लिए भी। एंड फॉर द सो कॉल्ड CRZ थर्ड रूरल एरियाज़ टू कैटेगरीज बनाई गई हैं, जो डेंसली पॉपुलेटेड रूरल एरियाज़ हैं जहाँ पर पॉपुलेशन डेंसिटी 2161 पर स्क्वायर किलोमीटर है 2011 सेंसस के अकॉर्डिंग, तो वहाँ पर नो डेवलपमेंट जोन होना चाहिए 50 मीटर तक, एंड 200 मीटर तक भी जा सकता है। जो CRZ थर्ड बी कैटेगरीज है, मतलब वो रूरल एरियाज़ जिनकी पॉपुलेशन डेंसिटी 2161 स्क्वायर किलोमीटर से कम है, तो उनका नो डेवलपमेंट जोन 200 मीटर के भी पार जाएगा। तो CRZ रूल्स यूनियन मिनिस्ट्री, जो एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री है, वो बनाती है। इम्प्लीमेंटेशन स्टेट गवर्नमेंट को करना होगा उनके कोस्टल जोन मैनेजमेंट अथॉरिटीज़ के द्वारा। नाउ वी विल रीड अबाउट सेंटर जो है, क्या वो इजी करने जा रही है इन रूल्स को फॉर ब्लू फ्लैग बीचेस, एंड क्या इससे स्टेट्स जो हैं वो उनको मदद मिलेगी इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने में, एंड उन्हें ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन मिलेगा। तो ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन जो है वो बीचेस को मिलता है अगर वो सर्टेन इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करते हैं, जैसे टॉयलेट ब्रॉक्स होना, ग्रे वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स होना, सोलर पावर प्लांट होना, सिटिंग फैसिलिटीज़ होना, CCTV सर्वेलेंस होना। लेकिन इंडिया का जो CRZ है वो अलाउ नहीं करता इस तरीके का इंफ्रास्ट्रक्चर ऑन बीचेज एंड आइलैंड्स। तो ब्लू फ्लैग प्रोग्राम बीचेज एंड मेराइन्स का इसे रन करते हैं इंटरनेशनल नॉन गवर्नमेंटल नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन FEE, दैट इज़ फाउंडेशन फॉर एनवायरनमेंट एजुकेशन। फ्रांस में 1985 में स्टार्ट हुआ था, यूरोप में इम्प्लीमेंट हुआ 1987 में, एंड जो एरिया है आउटसाइड स्कोप, आउटसाइड यूरोप, वहाँ स्टार्ट हुआ 2001 में जब साउथ अफ्रीका ने भी ज्वाइन किया। तो ब्लू फ्लैग बीच एक इको टूरिज्म मॉडल है, एंड ये मार्क करता है सभी बीचेस को एज प्रोवाइडिंग टूरिस्ट एंड बीच गोअर्स क्लीन एंड हाइजीनिक बाथिंग वाटर फैसिलिटीज़, एमिनिटीज़, अ सेफ एंड हेल्दी एनवायरनमेंट एंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट ऑफ द एरिया। जापान एंड जो साउथ कोरिया हैं वो टू कंट्रीज़ हैं साउथ में एंड साउथ ईस्टर्न एशिया में जिनके पास ब्लू फ्लैग बीचेस हैं। स्पेन इसमें टॉप करता है, 566 बीचेस वहाँ पर ऐसी हैं, जबकि ग्रीस के अंदर 515 एंड फ्रांस के अंदर 395। नियरली 33 मतलब क्राइटेरिया हैं जिसको क्वालिफाई करना होता है ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन के लिए, जैसे वाटर मीटिंग सर्टेन क्वालिटी स्टैंडर्ड्स, वेस्ट डिस्पोजल फैसिलिटीज़, बीइंग डिसेबल्ड फ्रेंडली, हैव फर्स्ट एड इक्विपमेंट। एंड ये जो क्राइटेरिया होते हैं ये वॉलेंट्री होते हैं, कुछ वॉलेंट्री हैं, कुछ कंपल्सरी हैं। इंडिया के अंदर 13 पायलट बीचेज़ हैं जिनको आइडेंटिफाई किया गया है सर्टिफिकेशन के लिए, जैसे दीव में है घोघाला बीच, गुजरात में शिवराजपुर बीच, महाराष्ट्र में भोगावे, पडुबिद्री एंड कसरकोड इन कर्नाटका, कप्पड़ बीच है केरला में, तो गोवा की तो देखिए कोई नहीं है, चंद्रभागा बीच उड़ीसा कोणार्क कोस्ट की है जिसने ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन प्रोसेस को कंप्लीट कर लिया है। नाउ वी विल रीड अबाउट ऑस्ट्रेलियन बुश फायर्स। तो ऑस्ट्रेलिया जो है वहाँ पे वर्स्ट बुश फायर्स देखी गई एंड विद लार्ज स्वैथ्स ऑफ द कंट्री डिवास्टेटेड, एंड ये सब जो है एग्जर्बेटेड हुआ क्योंकि हीट एंड ड्रॉट के कारण। क्लाइमेट चेंज एक बहुत बड़ा फैक्टर रहा, बहुत सारी फायर देखी गई। न्यू साउथ वेल्स के अंदर सबसे ज़्यादा बुश लैंड, वुडन एरियाज, नेशनल पार्क सब खराब हो गए, एंड जो ऑस्ट्रेलिया की बिगेस्ट सिटीज़ हैं वो भी अफेक्टेड हुई, जैसे कि मेलबर्न एंड सिडनी, जहाँ पे घरों को भी नुकसान पहुँचा है। तो हर साल एक फायर सीज़न आता है ऑस्ट्रेलियन समर में, जब हॉट एंड ड्राई वेदर मुश्किल बना देता है टू लीव। जो नेचुरल कॉजेज़ हैं उन्हें भी ब्लेम किया जाता है, ड्राई लाइटनिंग भी रिस्पॉन्सिबल है एंड ह्यूमंस भी ब्लेम किए जाते हैं। चैलेंजेस क्या हैं? ऑस्ट्रेलिया वन ऑफ द वर्स्ट ड्रॉट्स देखा गया यहाँ पे, एंड एक हीट वेव दिसंबर के अंदर ब्रॉकआउट हुई जिसने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए, एंड अंडर द टेम्परेचर ऑफ वेल अबव 40 डिग्री सेल्सियस स्ट्रॉन्ग विंड की वजह से आग लगी एंड स्मोक सारी जगह फैल गया।
तो ये जो फायर्स हैं, अगेन वी हैव टू डू समथिंग, हमें ध्यान रखना होगा। पूरा जो वहाँ का टाउन था वो फ्लेम्स में आ गया, जो रेजिडेंट्स थे उनको अपना घर छोड़ के जाना पड़ा, एंड कंट्री की जो मोस्ट पॉपुलर सिटी थी जहाँ पे 1588 होम्स डिस्ट्रॉय हो गए एंड 650 डैमेज हो गए। 7.3 मिलियन हेक्टेयर से भी ज़्यादा एरिया ऑस्ट्रेलिया के 6 स्टेट्स के अंदर रहता है, मीन्स बेल्जियम और डेनमार्क से मिलाकर भी बड़ा। जो वर्स्ट अफेक्टेड स्टेट है वो है आपका NSW, जहाँ पे 4.9 मिलियन हेक्टेयर्स बर्निंग हुई है। नाउ वी विल रीड अबाउट रिव्यू ऑफ स्टेट एंड सेंट्रल गवर्नमेंट वाटर डिपार्टमेंट्स। तो जो रिव्यू है वो आ गया है, इसे रैंकिंग दी नेशनल हाइड्रोलॉजी प्रोजेक्ट ने, जिसका एम है ड्रॉट एंड फूड मैनेज, फूड ड्रॉट को इम्प्रूव करना, फूड मैनेजमेंट को इम्प्रूव करना, एक डाटा बेस प्रोवाइड करना ऑन अवेलेबिलिटी, प्लगिंग, लीकेजेस इन कैनाल्स। ये जो रैंकिंग है ये मिड टर्म रिव्यू का पार्ट है सेंट्रल एंड स्टेट गवर्नमेंट डिपार्टमेंट का, विच डील्स विद वाटर टू अचीव द टारगेट टू प्रोवाइड पाइप्ड ड्रिंकिंग वाटर कनेक्शन टू एवरी हाउस होल्ड। नाउ गुजरात फर्स्ट पे रही, दिल्ली वर्स्ट में, प्रीवियस ईयर रैंकिंग के हिसाब से तेलंगाना टॉप पे था, गुजरात 7 था, एंड स्टेट्स में अगर हम देखें तो 13th पोजीशन रही एज़ कम्पेयर टू तमिलनाडु, मतलब तमिलनाडु की एज़ कम्पेयर टू 33 इन 2018। सो नाउ वी विल रीड अबाउट कार्बन डिस्क्लोजर प्रोजेक्ट। तो CDP इंडिया एनुअल रिपोर्ट रिलीज कर दी है CDP ने, दैट इज़ कार्बन डिस्क्लोजर प्रोजेक्ट ने, एंड ये कार्बन रिडक्शन एक्टिविटीज़ देखती हैं। USA ने टॉप किया है, उसके बाद जापान, UK एंड फ्रांस। 98% जो फर्म्स के बोर्ड्स हैं वो डायरेक्टली मॉनिटर करते हैं क्लाइमेट चेंज रिस्क को, एंड 2/3 ऑफ 59 फर्म्स जिन्होंने सर्वे किया क्लाइमेट एनालिसिस टूल्स को टू फॉर्मुलेट देयर बिजनेस स्ट्रैटेजीज, एंड इनमें से जो इन्फोसिस है वहाँ का, जो डालमिया सीमेंट एंड टाटा मोटर्स हैं, वहाँ पे 100% RE कंजम्पशन पाया गया है। ओवरऑल देखें तो इंडिया वन ऑफ द टॉप 5 कंट्रीज़ है जिन्होंने साइंस बेस्ड टारगेट्स को अडॉप्ट किया। तो CDP क्या है, ये एक ग्लोबल डिस्क्लोजर सिस्टम है जो कि इनेबल करता है कंपनी को, सिटी को, स्टेट्स को एंड रीजन्स को टू मेजर एंड मैनेज देयर एनवायरमेंटल इम्पैक्ट्स, कलेक्ट करता है, कोलेट करता है सेल्फ रिपोर्टेड एनवायरमेंट डाटा को इन द वर्ल्ड। हाइड्रोफ्लोरोकार्बन्स, तो इंडिया ने सक्सेसफुली कंप्लीट कर लिया है हाइड्रोफ्लोरोकार्बन 141B, एंड क्लेम्स ये कहा है मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज ने। HCFC-141B एक केमिकल है जो कि फोम मैन्युफैक्चर यूज़ करते हैं, ब्लोइंग एजेंट की तरह यूज़ होता है रिजिड पॉलीयूरेथेन के अंदर, एंड मोस्ट पेटेंट जोन है डिप्लीटिंग केमिकल आफ्टर क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स। 31 दिसंबर 2019 को ये जो मूव था फ्रेंडली टेक्नोलॉजीज के लिए ही था, मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज ने एक गैजेट नोटिफिकेशन लेकर आए कि इम्पोर्ट लाइसेंस इशू नहीं किया जाएगा HSFC-141B के लिए 1 जनवरी 2020 से अंडर ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंसेस अमेंडमेंट रूल्स 2019 अंडर द एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986। फ़ायदा क्या होगा, 50% जो ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंसेस हैं वो HCFC-141B करते हैं इन द फोम सेक्टर, एंड जो इंडिया है वो वन ऑफ द फ्यू कंट्रीज़ है ग्लोबली भी एंड कुछ केसेस में भी जो कि टेक्नोलॉजीज़ को यूज़ करती है, एंड विच इज़ नोन ओजोन डिप्लीटिंग एंड अ लो ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के बारे में भी थोड़ा जान लेते हैं, जो कंप्लीट फेज आउट है वो फर्स्ट रहेगा एट दिस स्केल इन आर्टिकल 5 पार्टीज, दैट इज डेवलपिंग कंट्रीज अंडर मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। सो हाइड्रोफ्लोरोकार्बन्स जो होते हैं वो कंपाउंड्स का एक लार्ज ग्रुप होता है जिनका स्ट्रक्चर क्लोज होता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स की तरह ही, लेकिन इसके अंदर एक या एक से ज़्यादा हाइड्रोजन एटम्स भी इंक्लूडेड होते हैं। नॉर्मल कंडीशन में ये गैस होते हैं या लिक्विड होते हैं, पानी में नहीं घुलते हैं, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स में घुलते हैं, ये केमिकली सेम है हाइड्रो ब्रोमो फ्लोरोकार्बन्स की तरह, क्लोरो फ्लोरोकार्बन्स की तरह एंड हेलोन्स की तरह। ये ग्रुप ऑफ केमिकल्स का पार्ट हैं जिनको वॉलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स भी कहा जाता है। नाउ वी विल रीड अबाउट बायो रॉक और मिनरल एक्रेशन टेक्नोलॉजी।
तो जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने, ZSI ने, गुजरात फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के साथ मिलकर पहली बार एक ऐसी प्रोसेस अपनाई है टू रीस्टोर कोरल रीफ्स। देखिए, कोरल रीफ्स आपका एनवायरनमेंट में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है, तो इसको अभी हमने थोड़ी देर पहले वेटलैंड्स पढ़ा, रामसर कन्वेंशन पढ़ा, तो रिवाइज करके जाइएगा, ठीक है। बायो रॉक या फिर मिनरल एक्रिएशन टेक्नोलॉजी को यूज़ करके इन द गल्फ ऑफ कच्छ। तो ये आप देख सकते हैं डायग्राम के अंदर, आप थोड़ा सा देखिए इसको, ये देखिए कोरल रीफ्स की, कभी डायग्राम डालोगे ना यूट्यूब पे या किसी पर भी तो बहुत अच्छी अच्छी पिक्चर्स आती हैं। ये आप देखो डायग्राम के अंदर, ये देखो फिश हैं, आई थिंक दीज आर द फिश, ये फिश हैं, एंड ये आप देख सकते हैं ये क्या है, ये यही आपकी टेक्नोलॉजी है। एंड इस तरीके से देख रहे हैं, ये आप पॉजिटिव चार्ज है, ये नेगेटिव चार्ज है। देन आप देखेंगे तो कुछ आपको इंस्ट्रूमेंट्स दिखाई दे रहे होंगे यहाँ पर, ठीक है, आप इसको नेट से भी डाउनलोड कर लें। एंड किस तरीके से जो ग्रुप रीफ्स हैं वो वर्क करेंगे, एंड दिस इज़ अ बॉडी विद सोलर पैनल्स, तो ये आप देख सकते हैं ऊपर, यहाँ पे आपको सोलर पैनल भी दिखाई दे रहे होंगे। तो आइए अब थोड़ा सा पढ़ लेते हैं इसके बारे में। तो ये इसीलिए यूज़ किया गया है गल्फ ऑफ कच्छ के अंदर, ये नेम इसीलिए दिया गया है टू द सब्सटेंस फॉर्म्ड बाय इलेक्ट्रो एक्यूमुलेशन ऑफ मिनरल्स। सी वाटर में जो पानी के अंदर जो इलेक्ट्रो जो मिनरल्स होते हैं उनको, मतलब उनका नाम है ये एक तरीके से बायो रॉक, मीन्स दैट आर लोवर्ड ऑन टू द सी बेड। ये सी बेड आप देख रहे होंगे, इसके काफ़ी नीचे आपको ये मिलेंगे। एंड इसको पावर सोर्स से कनेक्ट किया जाएगा, जिसमें सोलर पैनल आप देख रहे हैं ना, ये सबसे ऊपर सोलर पैनल है दैट फ्लोट ऑन द सरफेस। तो ये कैसे बनाई जाती है, टेक्नोलॉजी वर्क करती है, स्मॉल अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट जो होता है वो इलेक्ट्रोड्स के थ्रू पास किया जाता है वाटर में। जब पॉजिटिवली चार्ज एनोड और नेगेटिवली चार्ज कैथोड को सी फ्लोर के ऊपर प्लेस किया जाता है एंड उनके बीच में एक इलेक्ट्रिक करंट फ्लो करवाया जाता है, तो जो कैल्शियम आयन्स होते हैं वो कार्बोनेट आयन्स के साथ कंबाइन हो जाते हैं एंड एक स्ट्रक्चर बन जाता है, जिसकी वजह से कैल्शियम कार्बोनेट बनता है। तो कोरल लार्वे एडर होते हैं CaCO3 के कैल्शियम कार्बोनेट के, एंड फिर वो बहुत क्विकली ग्रो करते हैं। तो जो फ्रैगमेंट्स हैं ब्रोकन कोरल्स के, फिर उन्हें बायोरॉक स्ट्रक्चर से बांध दिया जाता है, जहां वो और ग्रो होते हैं, मतलब 4 से 6 गुना फास्टर देन देयर एक्चुअल ग्रोथ, एंड उन्हें अपनी एनर्जी नहीं खर्च करनी पड़ती इन बिल्डिंग देयर ओन कैल्शियम कार्बोनेट स्केलेटन्स। तो इसका कोरल रीफ्स के बारे में आप ज़रूर से ज़रूर IAS की बुक्स के अंदर, शंकर IAS की बुक है उसके अंदर ज़रूर पढ़ें, एंड ये इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। नाउ चीता री इंट्रोडक्शन प्रोजेक्ट, तो सुप्रीम कोर्ट ने सेंटर को कहा है कि वो अफ्रीकन चीता लेकर आए इंडिया के सूटेबल हैबिटेट के अंदर। जो नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी है उन्होंने पहले सुप्रीम कोर्ट को कहा था कि जो अफ्रीकन चीता हैं उन्हें ट्रांसलोकेट किया जाए इंडिया में फ्रॉम नेमीबिया, एंड उन्हें नोरा देही वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में रखा जाए इन मध्य प्रदेश। IUCN ने इस ट्रांसलोकेशन के लिए नो ऑब्जेक्शन का भी, मीन्स जो स्टैम्प है वो दे दिया है। रीइंट्रोडक्शन का मतलब क्या है एंड क्यों ज़रूरत है? रीइंट्रोडक्शन का मतलब ऐसे एरिया में रिलीज़ करना जहाँ पे वो लोग सरवाइव कर सकें। तो हमें जो रीइंट्रोडक्शन करनी है लार्ज कार्निवोरस की, तो इसे माना गया है एक स्ट्रैटेजी टू कंजर्व थ्रेटन्ड स्पीशीज एंड रीस्टोर इकोसिस्टम फंक्शन। चीता ही एक ऐसा लार्ज कार्निवोर है दैट हैज़ बीन एक्सटिरपेटेड मेनली बाय ओवर हंटिंग इन इंडिया इन हिस्टोरिकल टाइम्स। एंड अब इंडिया की इकोनॉमिक एबिलिटी इतनी है कि वो अपने लोस्ट नेचुरल हेरिटेज को रीस्टोर कर सके एथिकली भी एंड इकोलॉजिकली भी। जो चीता है एकिनोनिक्स जुबेटस, वन ऑफ द ओल्डेस्ट बिग कैट स्पीशीज़ है, एंड जो एंसेस्टर्स हैं वो इनको ट्रेस बैक कर सकते हैं, मतलब 5 मिलियंस ईयर से भी पहले, मीन्स टू द मियोकिनी ईरा तक भी। जो चीता है वो वर्ल्ड फास्टेस्ट लैंड मैमल है एंड ये वल्नरेबल कैटेगरी के अंदर आता है IUCN रेड लिस्टेड स्पीशीज़ के अंदर। जो कंट्री की लास्ट स्पोर्टेड फेलाइन है वो डेथ हो गई उसकी छत्तीसगढ़ में 1947 में। एंड लेटर जो चीता, जो कि लार्जेस्ट फेस्टिवल मतलब लार्जेस्ट लैंड एनिमल है, फास्टेस्ट लैंड एनिमल है, वो इंडिया में एक्सटिंक्ट भी घोषित कर दिया गया था इन 1952।
तो एशियाटिक चीता जो है वो क्रिटिकल इंडेंजर्ड है, तो ध्यान रखिएगा, भूल मत जाइएगा कि क्रिटिकल इंडेंजर्ड कौन सा है, वल्नरेबल का कौन सा है, एक्सटिंक्ट कब हुआ, इंडेंजर्ड क्या है। सो एक बार और अच्छे से रीड करें। एंड माना जाता है कि एशियाटिक चीता जो है वो सिर्फ ईरान में भी सर्वाइव, ईरान में ही सर्वाइव कर सकते हैं। तो जो वाइल्ड लाइफ इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया है एट देहरादून, उन्होंने 260 करोड़ का चीता री इंट्रोडक्शन प्रोजेक्ट जो है वो बनाया था 7 साल पहले। नोरादेही वाइल्ड लाइफ सेंचुरी मध्य प्रदेश में है, जो कि मोस्ट सुटेबल एरिया पाया गया चीताज के लिए, एंड इतना डेंस भी नहीं है कि उनकी फास्ट मूवमेंट को रोके। एंड इसके अलावा जो प्रे बेस है चीता का वो भी सेंचुरी के अंदर है। रीज़न क्या है एक्सटिंक्शन के? मैंस इंटरफेरेंस, इलीगल ट्रैफिकिंग, क्लाइमेट चेंज, ठीक है, लेस लैंड अवेलेबल है। NTCA नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी स्टैचूटरी बॉडी है अंडर मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज। इसे कॉन्स्टिट्यूट किया गया था वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंदर, एंड अमेंड किया गया 2006 में ताकि टाइगर कंजर्वेशन को सेव किया जा सके। नाउ वी विल रीड अबाउट रामसर साइट्स इन इंडिया। तो इंडिया ने 10 और वेटलैंड्स जो हैं वो रामसर कन्वेंशन के अंदर जोड़ दिए हैं, एंड इसके साथ 37 साइट्स कंट्री के अंदर ऐसी हो गई जो इंटरनेशनल ट्रीटी में आ गई हैं। तो देखिए, न्यू वाली देख लीजिए, ओल्ड आपकी बुक में भी होंगी। नंदूर मधा मधामेश्वर फर्स्ट है महाराष्ट्र के लिए, केशोपुर मियानी बीज कंजर्वेशन रिजर्व नंगल इन पंजाब, नवाबगंज पार्वती आगरा समन समसपुर सांडी एंड मे बी इट्स सैंडी एंड सरसाई नवड़ इन उत्तर प्रदेश। जो दूसरी रामसर साइट्स हैं वो हैं राजस्थान के अंदर, केरला उड़ीसा मध्य प्रदेश हिमाचल प्रदेश आसाम वेस्ट बंगाल जम्मू कश्मीर आंध्र प्रदेश मणिपुर गुजरात तमिलनाडु एंड त्रिपुरा। रामसर कन्वेंशन एक इंटरनेशनल ट्रीटी है जो कि वेटलैंड्स को कंजर्व करती है एंड उनका वाइज यूज समझाती है। ईरानियन सिटी है रामसर कैस्पियन सी पर, जिसके बाद इसका नाम रखा गया। ये ट्रीटी 2 फरवरी 1971 को साइन हुई थी। इसको पूरा कहते हैं द कन्वेंशन ऑन वेटलैंड्स ऑफ इंटरनेशनल इम्पॉर्टेंस स्पेशली एज वाटर फाउल हैबिटेट, एंड ये फोर्स में आई थी 1975 में। मॉन्ट्रियाक्स रिकॉर्ड क्या है? इस कन्वेंशन के अंदर ही जो मॉन्ट्रियाक्स रिकॉर्ड है एक रजिस्टर है कि जो लिस्ट है वेटलैंड्स की ऑफ इंटरनेशनल इम्पॉर्टेंस, उनका नाम लिखा हुआ है वेटलैंड साइट्स का कि कहाँ पर जो चेंजेस हैं वो हो रहे हैं इकोलॉजिकल करेक्टर के अंदर या होने जा रहे हैं या हुए हैं ड्यू टू टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट पॉल्यूशन और अदर ह्यूमन इंटरफेरेंस। ये रामसर लिस्ट का भी पार्ट है। मॉन्ट्रियाक्स रिकॉर्ड रिकमेंडेशन इसकी किसने दी थी? कॉन्फ्रेंस ऑफ कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज ने 1990 में। साइट्स इसके अंदर ऐड हो सकती हैं रिमूव हो सकती हैं सिर्फ किसके अप्रूवल से? कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज के अप्रूवल से। करंटली इंडिया के 2 वेटलैंड्स मॉन्ट्रियाक्स रिकॉर्ड्स में हैं, केएलआरडीओ नेशनल पार्क जो कि राजस्थान में है, लोकटक लेक जो कि मणिपुर में है, चिलिका लेक जो कि उड़ीसा के अंदर है उसे भी रिकॉर्ड के अंदर रखा गया था लेकिन बाद में रिमूव कर दिया गया था। इम्पॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। नाउ वी विल रीड अबाउट US न्यू रूल्स फॉर शिप्स इन द आर्कटिक रीजन। तो 1 जनवरी को इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन ने न्यू रूल्स इशू किए कि सल्फर एमिशंस को कम किया जाए क्योंकि शिप्स बहुत यूज़ करती हैं। लेकिन एनवायरनमेंट एक्टिविस्ट ने कहा कि जो बैन है कि न्यू लो सल्फर मेराइन फ्यूल यूज़ किया जाए आर्कटिक रीजन के अंदर, साइटिंग अ रिसर्च जो कि ये शो करता है कि अगर लो सल्फर फ्यूल ऑयल यूज़ किया जाता है तो उससे हाईली पॉल्यूटिंग ब्लैक कार्बन एमिशंस होते हैं एनवायरनमेंट में। तो न्यू IMO रूल्स का क्या कहना है? इन्होंने शिप्स को बैन किया है कि फ्यूल्स मत यूज़ कीजिए जिनके अंदर सल्फर कंटेंट 0.5% से ज़्यादा हो कंपेयर्ड विथ 3.5% प्रीवियसली। जो ये न्यू लिमिट्स हैं इन्हें मॉनिटर एंड इन्फोर्स करेंगे नेशनल अथॉरिटीज ऑफ कंट्रीज जो कि मेंबर होंगी किसकी? मारपोल की। ये अभी हमने ऊपर पढ़ा था NX6 में।
में। इस न्यू पॉलिसी के अंदर वो शिप्स जिनके पास सल्फर क्लीनिंग डिवाइसेज हैं, जिन्हें स्क्रबर्स कहा जाता है, वो ही अलाउड होंगी टू कंटिन्यू बर्निंग हाई सल्फर फ्यूल। ऑल्टरनेटिवली वो ऑप्ट कर सकते हैं क्लीनर फ्यूल्स के लिए, जैसे कि मैराइन गैस ऑयल हो गया, लो सल्फर फ्यूल ऑयल हो गया। एंड कंप्लेंट्स हैं अगेंस्ट VLSFO, दैट इज़ लो सल्फर फ्यूल ऑयल, एज वेल एज टेस्टिंग कंपनीज ने भी क्लेम किया है कि हाई सेडिमेंट फॉर्मेशन होता है। तो जो न्यू रूल्स हैं IMO 20, उन्हें बिगेस्ट शेकअप माना गया है ऑयल एंड शिपिंग इंडस्ट्रीज़ के लिए। इससे 50,000 मर्चेंट शिप्स को फ़र्क पड़ेगा। सल्फ़र के यूसेज को लेके इतना कंसर्न क्यों है? सल्फ़र ऑक्साइड जो कि कॉम्बशन से बनता है इन इंजन्स, इससे बहुत ज़्यादा रेस्पिरेटरी सिम्टम्स, लंग डिसीज़ होती हैं, जिससे एसिड रेन भी हो जाती है। मारपोल, अभी हमने ऊपर भी पढ़ा था, ये इंटरनेशनल कन्वेंशन फॉर द प्रिवेंशन ऑफ पॉल्यूशन फ्रॉम शिप्स, तो ये जो कन्वेंशन है ये 2 नवंबर 1973 को IMO में अडॉप्ट हुई थी। इसके अंदर वो रेगुलेशंस इंक्लूडेड हैं जिनका एम है शिप से प्रिवेंट करना, मिनिमाइज करना पॉल्यूशन को, चाहे वो एक्सीडेंटल पॉल्यूशन हो या चाहे रूटीन हो। एंड लास्ट टॉपिक ऑफ दिस वीडियो इज़ नेशनल डिज़ास्टर रिस्पॉन्स फंड। तो सेंटर ने 5908 करोड़ रुपीज़ का जो फंड है वो रिलीज़ कर दिया है 7 स्टेट्स के लिए फॉर द नेशनल डिज़ास्टर रिलीफ फंड। ये हैं UP, कर्नाटका, त्रिपुरा, असम, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश एंड हिमाचल प्रदेश। NDRF नेशनल कैलामिटी कॉन्टिंजेंसी फंड को बदल कर इसका नाम रखा है नेशनल डिज़ास्टर रिस्पॉन्स फंड। किसके एक्ट के इनैक्टमेंट के साथ? डिज़ास्टर मैनेजमेंट एक्ट के साथ इन 2005। सेक्शन 46 में भी ये डिफाइंड है। ये वो फंड है जिसे मेंटेन करती है सेंट्रल गवर्नमेंट ताकि एक्सपेंसेस को मीट किया जा सके फॉर इमरजेंसी रिस्पॉन्स, रिलीफ एंड रिहैबिलिटेशन ड्यू टू एनी थ्रेटनिंग डिज़ास्टर सिचुएशन। कंट्रीब्यूट किया जा रहा है टू सप्लीमेंट द फंड्स ऑफ स्टेट डिज़ास्टर रिस्पॉन्स फंड्स। एंड की फीचर्स क्या हैं? ये जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के जो पब्लिक अकाउंट्स है उसमें लोकेटेड है अंडर द रिजर्व फंड, नॉट बियरिंग इंटरेस्ट। इसकी मॉनिटरिंग डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर एंड कॉपरेशन अंडर MOA देखता है, रिलीफ एक्टिविटीज़ देता है कैलमिटीज़ के लिए, जो कि ड्रॉट की वजह से, हेल स्टॉम्प्स की वजह से, पेस्ट अटैक्स की वजह से, कोल्ड वेव फ्रॉस्ट की वजह से हुई हो, जबकि रेस्ट ऑफ नेचुरल कैलमिटीज़ को मॉनिटर करते हैं मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स। जो कैग है, कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल ऑफ इंडिया, वो NDRF के अकाउंट्स को भी ऑडिटेड करता है। किस लिए यूज़ किया जाता है? NDRF अमाउंट को खर्च किया जा सकता है टुवर्ड्स मीटिंग द एक्सपेंसेस फॉर इमरजेंसी रिस्पॉन्स, रिलीफ एंड रिहैबिलिटेशन। जो प्रोजेक्ट्स सिर्फ मिटिगेशन पर्पस के लिए हैं, तो मेजर्स लिए जाते हैं रिस्क को कम करने के लिए, इम्पैक्ट को कम करने के लिए, इफ़ेक्ट को कम करने के लिए ऑफ अ डिज़ास्टर और थ्रेटनिंग डिज़ास्टर सिचुएशन। सेपरेट फंड दैट इज़ कॉल्ड नेशनल डिज़ास्टर मिटिगेशन फंड को भी बनाया जाएगा। सोर्सेज क्या रहेंगे? इसको फाइनेंस किया जाएगा थ्रू द लेवी ऑफ अ सेस ऑन सर्टेन आइटम्स, जैसे कि एक्साइज, कस्टम ड्यूटी हो गई, एंड इसे फाइनेंस बिल अप्रूव करेगा। जो रिक्वायरमेंट होंगी फंड की, अगर वो NDRF से भी बियॉन्ड हैं, तो उन्हें बजटरी रिसोर्सेज के से मीट किया जाएगा। एक नेशनल कैलामिटी कॉन्टिंजेंसी ड्यूटी लगाई जाती है फाइनेंस करने के लिए NDRF को, एंड एडिशनल बजटरी सपोर्ट भी प्रोवाइड किया जाता है जब भी ज़रूरी हो। एक प्रोविजन्स भी है DM एक्ट के अंदर ताकि पर्सन को इनकरेज किया जा सके, इंस्टीट्यूशन को इनकरेज किया जा सके टू मेक अ कॉन्ट्रीब्यूशन टू द NDRF। सो थैंक यू सो मच। देर आर एक्चुअली 156 पेजेस, सो 20 मोर पेजेस टू कवर। वी विल बी कवरिंग दोज पेजेस इन द नेक्स्ट वीडियो। प्लीज शेयर द वीडियो। थैंक यू।